नमस्कार, योगा एंड नेचुरोपैथी सेंटर के सोशल मीडिया पेज पर आपका स्वागत है। आप लंबे समय से खांसी, कफ, जुकाम इनसे यदि परेशान है, अभी सर्दी के मौसम में काफी लंबे टाइम से काफी दवाएं लेने के बाद भी आप ठीक नहीं हो रहे हैं, तो घरेलू ट्रीटमेंट के तौर पर, घरेलू काढ़े के तौर पर एक आज आपको बहुत अच्छा काढ़ा बता रहा हूँ। आप देखेंगे मेरे पास में एक अड़ुसे का औषधीय पौधा है, आप इसको देखिए, बहुत इसके सफेद फूल भी लगते हैं और लंबी ऐसे पत्तियां हैं। आप रात के समय इसकी 2 पत्तियां आधा गिलास पानी में उबालिए, उबाल के अच्छे से पानी को छान लीजिए और चाय के तरह पी करके रात को सो जाइए। आप 4-5 दिन कंटिन्यू करेंगे तो आपको कफ में, खांसी में, जुकाम में बहुत आराम मिलेगा। धन्यवाद।